गोपियों ने कौन सा चमत्कार देखा? भरत जी ने कौन सा चमत्कार देखा? जो भरत जी का प्रेम था राम से, जो गोपियों के प्रेम था कृष्ण से, बस भगवान और भक्त के बीच में ना तो तुलसी हो, ना फूल हो, ना जल हो, ना फल हो, ना तो पैसा हो, ना सोना हो, ना चांदी हो, भक्त और भगवान के बीच में केवल गोपियों की तरह सच्चा प्रेम हो। और आज के युग में सारी फॉर्मेलिटियां होती हैं, प्रेम नहीं होता। भगवान ने कब कहा कि तुम हमें मिठाई दो? भगवान ने कब कहा कि तुम हमें सोना और चांदी चढ़ाओ? भगवान ने कब कहा कि तुम हमें रुपया और पैसा दो? भगवान ने कहा है कि केवल प्रेम दो। राम ही केवल प्रेम प्यारा, जान ले जो जान निहारा।